हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि मिर्ज़ापुर 2 में आवाज़ क्यों नहीं आ रही है और उसका सॉल्यूशन क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए मेरे पास मिर्ज़ापुर का एपिसोड है, मैं इसको चालू करता हूँ। ये देखिए आवाज़ नहीं आ रही है। ये देखिए ये ज़रा सा भी आवाज़ नहीं आ रही। मैंने साउंड भी फुल कर दिया फिर भी आवाज़ नहीं आ रही। ये देखिए, अब इसका सॉल्यूशन आपको मैं बताता हूँ। एक सेकंड, ये देखिए बैक जाइएगा। आपको क्या करना होगा कि प्ले स्टोर पे आपको ये एप्लीकेशन मिल जाएगा वी एल सी से अगर आप ओपन करिएगा तो वॉइस वॉइस आएगी। और अगर वी एल सी यूज़ नहीं करिएगा तो आपको वॉइस की प्रॉब्लम आएगी। देखिए मैं आपको प्ले स्टोर पे दिखा देता हूँ, एक सेकंड। आप प्ले स्टोर पे सर्च करिएगा तो आपको मिल जाएगा वी एल सी एक प्लेयर है। वी एल सी प्लेयर डालिएगा तो आ जाएगा, या फिर प्ले इट करके एक प्लेयर है, वो भी आप यूज़ कर सकते हो। मेरी पिछली वीडियो में बताया प्ले इट को कैसे यूज़ करते हैं। आज मैं वी एल सी को बताऊँगा। तो वी एल सी को अपन ओपन कर लेंगे। और ये देखिए 10 सीज़न है इसके, तो मैं आपको कोई सा भी एक सीज़न चालू करके दिखाता हूँ। ये देखिए वॉइस आ रही है पूरी अच्छे से, इसकी वॉइस आ रही है, आप देख सकते हैं। आगे बढ़ा के दिखा देता हूँ आपको, एक सेकंड। बस एक बार ये देखिए, मुन्ना बाबू फोन है। तो ये देखिए अगर आपको भी अगर वॉइस चाहिए तो आपको ये वी एल सी आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। आपके वीडियो में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप वीडियो डिलीट मत करिए। आपके वीडियो में कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको क्या करना पड़ेगा, वी एल सी साउंड वी एल सी प्लेयर आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। वी एल सी प्लेयर में आपको भी साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। और कोई भी प्रॉब्लम आपको फेस हो रहा हो तो मेरे को कमेंट में बताइए। कुछ भी एनी प्रॉब्लम मोबाइल से रिलेटेड हो या किसी से भी रिलेटेड हो, मोबाइल से रिलेटेड, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है आप मेरे को बताइए। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए।